अस्सलामुअलैकुम डियर व्यूअर्स, वेलकम टू ओके मोटर्स। आज ऑक्टेन के पास गाड़ी आई हुई है सुब्रू, और ये इसका जनरल कंप्लीट मेंटेनेंस हमने करनी है। अच्छा, कंप्लीट मेंटेनेंस से मुराद ये है कि इसका जो अभी तो ऊपर सब देख सकते हैं कि इसका ऑयल लीकेज कर रहा है, फिल्टर, प्लग्स, कॉइल्स, थ्रोटल बॉडी, एवरीथिंग जो हमारी कंप्लीट मेंटेनेंस में आती है वो सब हमने करनी है, क्योंकि करेंटली गाड़ी जो है वो बार बार मिसिंग कर रही है, हीटअप हो रही है और लॉट्स ऑफ इश्यूज़। तो इंशाल्लाह ये आप देख सकते हैं इस वक्त गाड़ी की कंडीशन क्या है। और आफ्टर इसका एसी भी नहीं चल रहा, तो वी विल ट्राई कि एसी भी इसका बेहतर कंडीशन में हो जाए और समहाउ कुछ डिटेलिंग भी ऑफ़र करेंगे कस्टमर को। तो जब कस्टमर ऑक्टेन के पास जब आते हैं तो वी ट्राई कि उनको हम ना सिर्फ अच्छे मशवरे दें बल्कि अच्छी से अच्छी सर्विसेज भी दें। तो स्टे ट्यून, एक एक चीज़ हम आपको खोलते हुए इस गाड़ी का दिखाएंगे। सो नाउ डियर व्यूअर्स, ये जैन किट सुबोरो का हमने अब ये देखें, ये गैसकेट होती है, ठीक है, और एक एक सिलेंडर के साथ ये सील लगी होती है, बट हेयर यू कैन सी के एक सील यहाँ से मिसिंग है। इसकी वजह से ये ऑयल लीक कर रहा था। ऑयल लीक करने की वजह से क्या होता है कि ये प्लग्स में ऑयल चले जाते हैं, इसकी वजह से गाड़ी मिसिंग करना स्टार्ट कर देती है, ठीक है सर। एंड नाउ सिमिलरली जो थ्रोटल बॉडी है, हेयर वी गो सर, ये हमारी जो है वो थ्रोटल बॉडी की आप कंडीशन देखें, अच्छा खासा जो है वो इनसाइड पे कार्बन डिपॉजिट्स। अब कार्बन डिपॉजिट्स अगर ज़्यादा होंगे तो ऑब्वियसली एयर पास होने में डिफ़िकल्टी होगी और एयर कूल मिक्सचर प्रॉपर नहीं होगा, जिसकी वजह से परफॉर्मेंस पे इसमें इश्यूज़ आते हैं। सिमिलरली दिस स्पार्क प्लग, इसको भी ज़रूरत है कि हम रिप्लेस करें, राइट। सो डियर व्यूअर्स, ये देखिएगा कि आप जो आपका रेडिएटर है वो कितना ज़्यादा इसके अंदर फैंस जो हैं वो ब्लॉक हो चुके हैं। अब इसी वजह से गाड़ी हीटअप कर रही थी। सिमिलरली इसके इस वक्त हमने जैन किट डलवा दी है इसके अंदर, जो गैसकेट है बेसिकली, और एयर इनटेक, थ्रोटल बॉडी, इंजेक्टर्स सब की क्लीनिंग हो चुकी है और फिल्टर भी हमने डालेंगे। अब ये इंशाल्लाह ये रेडिएटर भी जब साफ़ होकर दोबारा लगेगा तो गाड़ी जो है बिल्कुल अपनी कंडीशन वापस आ जाएगी। ऐसे ही ना? बिल्कुल। थैंक यू।